हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, आज हम फिजिक्स का जो पेपर हुआ उसका डिस्कशन करेंगे। बी फेस का सॉल्यूशन। सो लेट्स स्टार्ट। सो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट इज इफ वाई इज इक्वल टू 4 cos 4x फाइंड इंटीग्रेशन ऑफ वाई डी एक्स। So the question number one is, we have to find out the integration of 4 cos 4x dx. Okay. So we know that the integration of cos x is sin x. So the integration of cos 4x is equal to 4 is constant. So integration of cos 4x is sin 4x by 4. So 4 se 4 cancel. So answer is sin 4x plus c. It is very simple question. Let's move to the second question. Question number two. Value of integration cos 3t dt from 0 to pi by 2. From 0 to pi by 2. Okay. So integration of cos t is sin t. So integration of sin cos 3t is sin 3t by 3. Then we have to apply the limit from 0 to pi by 2. So put upper limit minus lower limit. So sin 3 times of pi by 2 minus sin 0. So 1 by 3 sin 3 pi by 2. Sin 90 is 1. Sin 3 pi by 2 means sin 270 is minus 1. So minus 1 minus 0. So the answer is minus 1 by 3. Okay. Then question number three. We have to find out the definite integration of x raised to power 5 dx from minus 1 to plus 1. So x raised to power 5 is, the answer is x raised to power 6 by 6 from minus 1 to 1. Now apply the limit. So 1 raised to power 6 minus 1 raised to power 6. So it is also 1. It is also 1. 1 minus 1, 0. So the answer is 0. Okay. Then question number 4. Question number 4 is integration of 3 by 2 root x dx. 3 by 2 root x dx. So 3 by 2 is constant into x raised to power 1 by 2. So it is x raised to power 1 by 2 plus 1 upon 1 by 2 plus 1. 1 by 2 plus 1 is 3 by 2. So 3 by 2 cancel. So the answer is x raised to power 3 by 2 plus c. Okay. Then next question, question number 5. If integration of t square plus 9t plus c dt from 0 to 1 is equal to 9 by 2, then find the value of c. Then we have to find the value of c. So the integration of t square is t cube by 3 plus 9 into t is t square by 2 plus ct. Then apply the limit from 0 to 1. So first we will put 1. So 1 by 3 plus 9 by 2 plus c minus, if you will put 0, then it will come 0. So 1 by 3 plus 9 by 2 plus c is equal to 9 by 2, it is given. So 9 by 2 se 9 by 2 cancel. So c is equal to minus 1 by 3. This is the answer. Okay. So question number 6.
देन क्वेश्चन नंबर सिक्स, इट इज गिवन दैट वाई इज इक्वल टू कोसेक एक्स माइनस कोटेक्स इंटू कोसेक एक्स प्लस कोटेक्स, देन वी हैव टू फाइंड डीवाई बाई डी एक्स, देन वी हैव टू फाइंड डीवाई बाई डी एक्स. सो फर्स्ट वी विल सॉल्व दिस क्वेश्चन, वी विल मल्टीप्लाई इन साइड द ब्रैकेट. सो वाई इज इक्वल टू कोसेक स्क्वायर एक्स ए माइनस बी ए प्लस बी, सो ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर माइनस कोट स्क्वायर एक्स, एंड वी नो दैट दिस इज इक्वल टू वन, सो वाई इक्वल टू वन, सो डी वाई बाई डी एक्स इज इक्वल टू जीरो, सो दिस इज अवर आंसर. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन लिखते भी जाओ जिनको जिस भी क्वेश्चन में डाउट है साथ साथ. देन नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर सेवन, द डेरिवेटिव ऑफ द फंक्शन एफ ऑफ एक्स इज इक्वल टू एक्स क्यूब प्लस थ्री एक्स एलन ऑफ एक्स प्लस फाइव विद रिस्पेक्ट टू एक्स. So we have to find out the differentiation of this function. So f dash x, so the differentiation of x cube is 3x square plus, then in this we will apply product rule. So first I will write 3x, then I will differentiate ln of x, so differentiation of ln of x is 1 by x, then plus, then I will write ln of x, then I will differentiate 3x, so differentiation of 3x is 3. And the differentiation of 5 is 0. So x to x cancel. So 3x square plus 3 plus 3 ln of x. This is our answer. Let me check. Question number 7. Yes, this is the answer. Okay. Just wait for a second. The next question, question number 8, the function of x raised to power 5 minus 5x raised to power 4 plus 5x cube minus 10. We have a function, let y is equal to x raised to power 5 minus 5x raised to power 4 plus 5x cube minus 10. We have to find out the maximum value of this function. No, we have to find out the at what value of x the maxima is. Okay. So we know that at the maximum or minimum, the slope of this function is 0. At the maximum or minimum of this curve, the slope of the function becomes 0. So we have to differentiate this function. So dy by dx, differentiation of y with respect to x gives the x differentiation of x raised to power 5 is 5 times of x raised to power 4 minus 5 into 4 20 x cube plus 5 into 3 15 x square minus 0. Differentiation of 10 is 0. Now we will equate this equal to 0 to 0. Then we have to take common here, 5 is common, then x square is common. So 5x square inside the bracket, here x square, then here 5 into 4, 4x plus 5 into 3, 15, 3, 3, only 3 is equal to 0. Okay, then 5x square, then inside this we have to factor this. This is a quadratic equation, the factor is minus 3 minus 1, so minus 3x minus x plus 3 is equal to 0. Okay, then 5x square, then x will come common in this, x minus 3, then minus 1 will come common, then x minus 3 is equal to 0. This is a simple quadratic equation, we can solve directly like this. So 5x square, then this is one value, then x minus 1 is common and x minus 3 is common, is equal to 0. So we get the three values at which x is equal to 0.
this function is differentiation is equal to 0. So x equal to 1, here x equal to 3 and x equal to 0. ये सभी तीन वैल्यूज पर ये dy by dx 0 होगा. यहाँ से x equal to, ये दोनों 0 में जाएंगे तो x equal to 0 पर, x equal to 1 पर और x equal to 3 पर ये differentiation 0 हो रहा है. अब हमें पता लगाना है कि इनमें से किस वैल्यू पर ये y की वैल्यू मैक्सिमम होगी. सो हमें पता है कि डबल डिफरेंशिएशन अगर नेगेटिव आए किसी भी वैल्यू पर, उस वैल्यू पर मैक्सिमम होता है. सो वी हैव टू फाइंड आउट द डबल डिफरेंशिएशन. सो डबल डिफरेंशिएशन d स्क्वायर y बाई dx स्क्वायर. सो डिफरेंशिएट दिस इक्वेशन. सो 5 इंटू 4 20 x क्यूब माइनस 20 इंटू 3 60 x स्क्वायर प्लस 30x. ये इसका डबल डिफरेंशिएशन. नाउ पुट x इक्वल टू 1 इन दिस. फर्स्ट वी विल चेक x इक्वल टू 1. एट x इक्वल टू 1 d स्क्वायर y बाई dx स्क्वायर बिकम्स 20 माइनस 60 प्लस 30. सो द आंसर इज माइनस 10. सो इट इज लेस देन 0. d स्क्वायर y बाई dx स्क्वायर एट x इक्वल टू 1 इज लेस देन 0. सो एट x इक्वल टू 1 y is maximum value. So this is our answer. Okay? लिख लीजिए जिसको भी doubt है. Then question number 9. If y equal to e raised to power x into ln of 2x, then dy by dx will be okay. सो यहाँ पर प्रोडक्ट रूल यूज होगा क्योंकि दो फंक्शन का मल्टीप्लीकेशन है. सो डिफरेंशिएशन ऑफ y विद रिस्पेक्ट टू x dy by dx इज फर्स्ट में e की पावर x को ऐसे कैसे एज इट इज लिख दूंगा, देन ln ऑफ 2x का डिफरेंशिएशन होगा. ln ऑफ x का होता है 1 by x, तो ln ऑफ 2x का होगा 1 by 2x. देन इसमें चेन रूल लग जाएगा यहीं पर. सो 2x का डिफरेंशिएशन होगा इंटू 2 प्लस, दिस इज द फॉर्मूला, प्लस इज फ्रॉम फॉर्मूला ऑफ प्रोडक्ट रूल. सो ln ऑफ 2x को मैं एज इट इज लिखूंगा, देन e की पावर x का डिफरेंशिएशन होगा e की पावर x. सो 2 से 2 कैंसिल, सो आंसर इज e की पावर x अपॉन x प्लस e की पावर x इंटू ln ऑफ 2x. लिख लीजिए. देन नेक्स्ट क्वेश्चन, question number 10, we have to differentiate this function d by dx of sine cube x by 3. Isko differentiate karna hai. So 1 by 3 to constant hai. Sine cube x par chain rule lagayenge, so pehle power solve hogi. So 3 sine square x ek power kam ho jayegi, then sine x ka differentiation hoga cos x. So 3 से 3 cancel, our answer is sin square x into cos x. Next question. Question number 11. If y is equal to x square sin x cube, then integration of y dx. Means हमें इस function को integrate करना है. We have to find out the integration of this function. So, इसको देख के मुझे पता लग रहा है कि ये substitution method से solve हो सकता है. So, substitution क्योंकि direct integration तो इसका होगा नहीं, तो हम substitution पे ध्यान देंगे. So, substitution अगर मैं x cube को t put करके देखता हूँ, तो इसका differentiation मुझे यहाँ मिल जाएगा. x cube को t put करो, then both side differentiate करो. So, x cube का differentiation होगा 3x square dx is equal to dt. So, dx, so x square dx is equal to dt by 3.
ये वैल्यू यहाँ पर पुट करो एक्स स्क्वायर और डीएक्स की। सो ये वैल्यू पुट करने के बाद यहाँ पर बचेगा 1/3 देन साइन एक्स क्यूब की जगह मैं लिखूंगा टी, और एक्स स्क्वायर डीएक्स की जगह लिखा मैंने डी टी बाई थ्री। देन इंटीग्रेशन ऑफ साइन टी होता है माइनस कोस टी, सो 1/3 माइनस कोस टी। देन टी की वैल्यू पुट कर देंगे यहाँ पे -1/3 कोस ऑफ एक्स क्यूब प्लस सी, टी इज इक्वल टू एक्स क्यूब। ओके सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 इज इंटीग्रेशन ऑफ 2 साइन एक्स डीएक्स, इंटीग्रेशन ऑफ 2 साइन एक्स डीएक्स। तो हमें पता है साइन एक्स का इंटीग्रेशन होता है माइनस कोस एक्स, तो 2 साइन एक्स का होगा -2 cos x प्लस सी, दिस इज अवर आंसर। देन क्वेश्चन नंबर 13, वी हैव टू फाइंड आउट द मैक्सिमम वैल्यू ऑफ एक्स वाई, लेट्स से दिस फंक्शन इज जेड इज इक्वल टू एक्स वाई, वी हैव टू फाइंड आउट इट्स मैक्सिमम वैल्यू एंड इट इज गिवन दैट एक्स प्लस वाई इज इक्वल टू 8। ये हमें क्वेश्चन में गिवन है। सो जब भी मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है तो हमें डिफरेंशिएशन करना होता है, क्योंकि जहां पर भी मैक्सिमम वैल्यू होती है वहां पे स्लोप जीरो होता है, डिफरेंशिएशन जीरो हो जाता है वहां पे। सो डिफरेंशिएशन करने के लिए यहाँ पर एक ही फंक्शन होना चाहिए, यहाँ पे दो फंक्शन है हमारे पास। सो इसको एलिमिनेट करेंगे तो वाई की वैल्यू हम यहाँ पर पुट कर देंगे 8 - x। सो इस फंक्शन में मैं जेड इज इक्वल टू बन जाएगा एक्स इंटू 8 - x मीन्स 8x - x2। ओके अब हमें इसकी ये फंक्शन है हमारे पास, इसकी मैक्सिमम वैल्यू का निकालने के लिए हम इसका डिफरेंशिएशन करेंगे डी जेड बाई डी एक्स इज इक्वल टू 8 - 2x, और इसको इक्वल टू 0 पुट कर देंगे तो एक्स इक्वल टू हमें 4 मिल जाएगा। सो एक्स इक्वल टू, अगर एक्स इक्वल टू 4 है तो वाई इक्वल टू भी 4 होगा, क्योंकि एक्स प्लस वाई 8 है। सो एक्स इक्वल टू 4 और वाई इक्वल टू 4 पर इसकी वैल्यू मैक्सिमम होगी, और कितनी होगी, जेड इज इक्वल टू एक्स वाई है तो 4, दोनों की वैल्यू 4 पुट कर दो, आंसर इज 16। दिस इज द मैक्सिमम वैल्यू ऑफ एक्स वाई। ओके नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14, स्लोप ऑफ ग्राफ, वी हैव गिवन गिवन फंक्शन साइन एक्स प्लस कोस एक्स, इसका हमें स्लोप निकालना है बिटवीन वाई एंड एक्स एट एक्स इक्वल टू 5/4। हमें स्लोप निकालना है, हमें पता है स्लोप इज इक्वल टू होता है डीवाई बाई डी एक्स, वाई इज ए फंक्शन ऑफ एक्स तो इसका डिफरेंशिएशन होगा डीवाई बाई डी एक्स, यही इसका स्लोप भी होगा, और हमें ये निकालना है एट एक्स इक्वल टू 5/4 पर। ओके सो इसको डिफरेंशिएट करते हैं, वही इसका स्लोप है। सो डीवाई बाई डी एक्स इज स्लोप, साइन एक्स का डिफरेंशिएशन होगा कोस एक्स, और कोस एक्स का होगा माइनस साइन एक्स। अब इसमें x इक्वल टू 5/4 पुट करना है, सो स्लोप हो जाएगा डी वाई बाई डी एक्स इज इक्वल टू कोस 5/4 माइनस साइन 5/4। सो दोनों की वैल्यू होती है 1/√2, आंसर आएगा 0। ओके किसी भी क्वेश्चन का सॉल्यूशन लिखना है तो पॉज करो और लिखो उसको अच्छे से। देन नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15, इंटीग्रेशन ऑफ साइन एक्स अपॉन कोस स्क्वायर एक्स डीएक्स, इसका हमें इंटीग्रेशन करना है। या तो आप सब्सटीट्यूट करके भी कर सकते हो, लेकिन एक और इससे अच्छा तरीका है, साइन एक्स अपॉन कोस एक्स को अलग अलग डिवाइड कर दो। सो हमें पता है साइन एक्स अपॉन कोस एक्स होता है 10x, और 1/cos x होता है सेक एक्स। सो सेक एक्स इंटू 10x डीएक्स, इंटीग्रेशन ऑफ सेक एक्स 10x होता है सेक एक्स प्लस सी।
ये हमारा आंसर होगा।